वही का हमारा सिंगल लीवर डाइवेटर है। और इसमें क्या इशू आता था ना कि जब हम इसको हैंडल को ऑन करते थे ना तो स्पाउट से भी पानी आता था और शावर से भी पानी आता था। तो इस केस में क्या होता है ना कि पुश बटन में ना स्केलिंग जम जाती है। तो क्या करते हैं ना, खोल के हार्पिक में डुबा देते हैं ना तो सारा स्केलिंग निकल जाता है। उसके बाद लगा देते हैं ना तो बिल्कुल सही काम करने लगता है हमारा। देखिए हार्पिक में डाला हूँ, 2 मिनट वेट करूँगा, उसके फिर बाद लगा दूँगा, बिल्कुल सही काम करेगा।